अगर शॉर्ट्स वायरल नहीं हो रहे तो व्यूज ब्राउज फीचर से लाओ। यूट्यूब न्यूज चैनल के शॉर्ट्स को शॉर्ट फीड में नहीं भेजता, जिससे आपके व्यूज बिल्कुल नहीं आते, लेकिन ब्राउज फीचर में भेज के व्यूज मिलियंस में ला सकते हो। आखिर कैसे बताता हूँ। इस शॉर्ट्स को देखो, मैक्सिमम व्यूज ब्राउज फीचर से आ रहे हैं, क्योंकि मैंने इसमें एक ट्रिक का यूज किया है। इस टाइम इस शॉर्ट्स पर 1.5 मिलियन से ज्यादा व्यूज हैं और व्यूज अभी भी ब्राउज फीचर से आ रहे हैं। तो करना क्या है आपको, पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लो ऐसी अच्छी वीडियोस के लिए। वीडियोस अपलोड करते टाइम पेंसिल वाले ऑप्शन पे जाके अच्छा सा थंबनेल लगा लो। फिर इस वेबसाइट का यूज करके 10 से 15 कीवर्ड डिस्क्रिप्शन और टैग में जरूर